This weekend, the big political event was in Bengal, where the United Opposition had a major rally. Mamata Banerjee played host, while everyone from Tejaswi Yadav to Akhilesh Yadav to Congress, a lot of opposition leaders were there. However, soon after that, there's been a lot of bickering between the BJP and the opposition. The Prime Minister called it a desperate cry for help, and Rahul Gandhi retorted that indeed, but the cries were from the unemployed and the farmers. Today, the Finance Minister, Arun Jaitley, has attacked them again, calling it negativism and chaos which people will not vote for, and that it is PM Modi's popularity which is making all desperate. So, is he right? We'll be speaking to two opposition leaders, MLA Jignesh Mevani and Patel leader Hardik Patel, in just a bit. They join us here. But here's what Union Minister Piyush Goyal said today. Khauf baar baar dekhne ko mil raha hai, ye dar Trinamool Congress ka aur Mamata Didi ka spasht ho raha hai. This is the worst form of anarchy and failure of total state government machinery, that even the Honorable Prime Minister's rally, if they don't allow, it's a complete collapse of the law and order system. And I think the leadership has failed in the state of West Bengal, and probably extremely worried that the people of West Bengal have lost the trust. So, is the opposition leading the country into anarchy? That's what we are talking about. Let me just go across to Hardik Patel and Jignesh Mevani. And speaking for the BJP, we have, of course, Vivek Reddy joining us. But first, Jignesh Mevani, I want to go across to you. You've been hearing a lot of reactions coming in from after that meeting that you all attended. You were there with Mamata Banerjee. One of the things which is interesting that emerges out of Arun Jaitley's blog is perhaps something, you know, he made. Does he have a point when he says that it is not an ideal? You don't have a common ideology as such. Is that a major kind of disadvantage for the opposition? नहीं, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी का भी डेमोक्रेटिक राइट है रैली करने का, तो मैं ममता जी को अपील करूंगा कि उनको थोड़ा बहुत स्पेस दिया जाए रैली करने का. लेकिन मोदी जी हमको और हार्दिक पटेल को यह बात सुनिश्चित करवाए कि जितनी बार मोदी जी गुजरात आते हैं, ढाई साल तक हार्दिक पटेल, मैं और हम लोगों की टीम के कार्यकर्ताओं को बिना फिजूल के, बिना कोई कारण, अनकॉन्स्टिट्यूशनल ये लोग डिटेन करते रहे. अब उनको चिंता हो रही अपनी रैली की परमिशन की. इतना अनडेमोक्रेटिक, ऑथोरिटेरियन, फासिस्ट रवैया बीजेपी जब अनलिस्ट कर रही थी हम लोगों के खिलाफ, तब डेमोक्रेटिक राइट नहीं याद आ रहे थे. और दूसरा मुद्दा, ये जो कह रहे हैं कॉमन कुछ नहीं है, कॉमन एक बात ये है, 23 पॉलिटिकल पार्टीज केम टुगेदर टू से दैट द टाइम हैज कम दैट वी जॉइन हैंड्स टू सेव द इंडियन डेमोक्रेसी एंड सेव अवर कॉन्स्टिट्यूशन. सबसे बड़ी बात जो हम लोगों को साथ में ला रही वो ये है कि इस वक्त हमारे मुल्क के संविधान पर खतरा है, लोकतंत्र पर खतरा है. और ये सिर्फ मेरा नहीं कह रहा, शत्रुघ्न सिन्हा, यशवंत सिन्हा, अरुण सोरी जो बीजेपी के कैंप के साथी है उनका कहना है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जजेस का प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहना है कि डिस्ट्रक्शन ऑफ डेमोक्रेसी इज एट वर्क, संविधान के साथ खिलवाड़ हो रहा है. तो इसलिए हम लोगों का आपसी मतभेद कितना भी हो, पॉलिटिकल डिफरेंसेस कितने हो, फॉरमोस्ट ड्यूटी सारे सिटीजन का इस वक्त पे यह बनता है कि हर कीमत पर इस फासिस्ट आरएसएस और बीजेपी को 2019 के चुनाव में सत्ता से बेदखल किया जाए और संविधान को बचाया जाए. यदि संविधान ही नहीं बचा तो हमारा लोकतंत्र ही नहीं बचेगा. जी हार्दिक, अगर मैं आपसे पूछूं, जिग्नेश मान रहे हैं वहां पे कि कुछ डिफरेंसेस तो हैं, क्या आपको लगता है कि जो वोटर, क्योंकि आप 2019 के चुनाव के तरफ हम जा रहे हैं, आपको नहीं लगता है हार्दिक कि वोटर के मन में यही रहेगा कि ये लोग तो आपस में ही लड़ते रहेंगे, ये तो रैली में भी सब लोग एक समय नहीं पहुंच पाते हैं, बहुत इनमें मुश्किल होती है, बहुत काफ़ी बातों पर लड़ाई होती है. ऐसे कई लोग हैं जैसे समाजवादी पार्टी और बसपा की लड़ाई चल रही है कांग्रेस से, वो लोग अलायंस नहीं कर पाए उत्तर प्रदेश में. आपको नहीं लगता है कि इस वजह से, क्योंकि जो कि अरुण जेटली अपने ब्लॉग में लिख रहे हैं, ये एक रियल
डिफरेंस है, ये एक रियल प्रॉब्लम है जो कि आपके महागठबंधन में है? देखो, सबसे पहले तो बड़ी बात ये है कि भारत देश है जहां पर अनेकता में ही एकता है, यानी कि सबके दिल मिलेंगे, सबके हाथ भी मिलेंगे और इस देश को मजबूत बनाने के लिए तब लोग एकजुट भी होंगे। जो ममता दी की जो रैली थी, वो रैली किसी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए नहीं, इस देश को बचाने के लिए थी। पहला सबसे बड़ा सवाल यही है कि इस देश का सबसे बड़ा कोई ग्रंथ है तो वो संविधान है। जब तक इस देश का संविधान ठीक से लागू नहीं होगा, जब तक संविधान का सम्मान नहीं किया जाएगा, तब तक 100% इन सरकार के सामने लड़ाई जारी रहेगी। आपको एक बड़ी बात बताता हूं कि जंतर मंतर पर पहली बार आजाद हिंदुस्तान में हुआ कि संविधान की कॉपियां जलाई गई, डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर मुर्दाबाद के नारे लगे। जिस सरकार में ये सब हो रहा है उसके खिलाफ सब लोगों को एकजुट होने की बात है। दूसरी बात, जिग्नेश ने भी जो बोली कि ये दिल मिलाने का या कोई लेट आना वो बड़ा प्रश्न नहीं है, तब एक मंच पर आ रहे हैं क्योंकि देश का संविधान मजबूत होना चाहिए, तब एक मंच पर इसलिए आ रहे हैं क्योंकि 2 करोड़ रोजगार जो थे वो मिलने चाहिए। सुमित्रा जी, आप देख सकते हैं कि देश को जिस तरह से वादे दिए थे, देश को जिस तरह से गुमराह किया था, उसके खिलाफ सारी पार्टियां एकजुट हो रही। और अभी मैंने एक ट्वीट मारा है कि विपक्ष ने 22 पार्टी से और मोदी सरकार में 42 पार्टी से फिर भी कुछ गोदी मीडिया में, मैं स्पेसिफिक किसी का नाम नहीं बोल रहा हूं, लेकिन फिर भी कुछ मीडिया ये कह रही है कि मोदी जी अकेले और उनके सामने विपक्ष इकट्ठा हो रहा है। सर जी, सरकार के पास 42 पार्टी थे और विपक्ष एक हो रहा है, क्यों ना हो? पूरे विश्व में मुझे ऐसी बात बताई है, कल परसों मोदी जी ने बताया कि विपक्ष मुझे हराना चाहता है। अरे सर, लोकतांत्रिक देश में विपक्ष हराता ही है सरकार को, कोई विपक्ष ऐसा है जो सरकार को जिताना चाहता हो? तो मेरा एक मकसद है और इसी मकसद के साथ हम उस मंच पर साझा हुए थे कि आज कुछ लोग ये कहते हैं कि ये प्रधानमंत्री बनने वाले, उनके पास प्रधानमंत्री का कोई चेहरा नहीं है। तो प्रधानमंत्री तो जनप्रतिनिधि चुनते हैं ना, जनता प्रधानमंत्री नहीं चुनती, जनता तो अपना विधायक चुनती है, संसद चुनती है, वो लोग जाके प्रधानमंत्री चुनते हैं। और जब कोई लोग कहता है कि ये प्रधानमंत्री के तौर पर कंफर्म है, ये प्रधानमंत्री के तौर पर आगे बढ़ेगा, तब मुझे लगता है कि संविधान का अपमान है। संविधान कहता है कि जनप्रतिनिधि द्वारा चुने हुए व्यक्ति प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री चुनेंगे। आज जो ममता बनर्जी ने जो उसको रैली की, ये सिर्फ ममता बनर्जी की बात नहीं, पूरे हिंदुस्तान में कोई भी विपक्ष, चाहे वो राहुल गांधी हो, चाहे ममता बनर्जी हो, चाहे मायावती हो, चाहे तेजस्वी हो, चाहे शरद पवार जी हो, जो भी लोग इकट्ठा होकर इस देश को बचाने के लिए, इस देश को विश्वगुरु बनाने के लिए अगर मजबूत रहेंगे, वहां हम सब लोग उस मंच को साझा करेंगे। दूसरी बात, अमेरिका के पास नासा है और भारत के पास सिर्फ नासा ही बची है। जो 15 लाख रुपए की बात थी अभी तक नहीं मिले, दाऊद को वापस लाने की बात थी अभी तक कुछ नहीं हुआ, भ्रष्टाचार खत्म नहीं हुआ, भाजपा के राज में तो साइलेंट भ्रष्टाचार होता जा रहा है। तो कहने की बात यह है कि जो आस्था के साथ हिंदुस्तान की जनता ने 2014 में नरेंद्र मोदी को सत्ता पर बिठाया था, मुझे एक ऐसा उनका वादा दिखाई जो जनता के लिए पूरा हुआ हो। आप बड़े बेखूबी जानते हैं, जब गुजरात में हम लोग पिछले 3 साल से आरक्षण की मांग कर रहे थे, तब कुछ मीडिया बोल रहा था कि हार्दिक तो कांग्रेस का दलता है, हार्दिक तो जात पात के नाम पर लोगों को बांट रहा है, और जब मोदी जी ने 10% आरक्षण दिया तो कुछ मीडिया बोल रही थी मास्टर स्ट्रोक है। हम भी 3 साल से वही कर रहे थे ना, हम भी गरीब लोगों के लिए मांग रहे थे ना। तो कहने की बात, बड़ा फर्क है इनकी करनी और कथनी में। जैसे ममता बनर्जी के ऊपर आरोप लगाए जाते हैं कि वो पश्चिम बंगाल में अमित शाह को रैली नहीं करने देती, तो अमित शाह गुजरात में कहां हमको रैली करने देते, कहां मंजूरी दे देते हैं? कंसर्न की मंजूरी हम लोगों को नहीं दी थी। जब पश्चिम बंगाल में रैली की परमिशन नहीं मिलती तो लोकतंत्र खतरे में है, संविधान खतरे में है, और जब गुजरात में आप ही के एक हिंदुस्तान के प्रदेश में एक व्यक्ति को अनशन पर बैठने की इजाजत नहीं मिलती, तब संविधान खतरे में नहीं है? जी, आपके जो ये प्रश्न है, आई वांट टू टेक दैट अक्रॉस टू द बीजेपी स्पोक्सपर्सन, इवन दो आई आल्सो वांट टू कम बैक विद यू फॉर मेनी मोर फॉलो अप क्वेश्चंस टू व्हाट यू हैव। एंड ऑफ कोर्स दैट स्लोगन दैट यू हैव गिवन, अमेरिका हैज नासा, इंडिया हैज आशा, दैट्स हार्दिक पटेल्स स्लोगन ओवर देयर। विवेक रेड्डी, जस्ट रिस्पॉन्ड टू द 2 points, आई विल ब्रिंग इट आउट टू द 2 points, वन रेज्ड बाय जिग्नेश मेवानी and also Hardik Patel, one, that today we've heard all the BJP spokespersons attack Mamata Banerjee and say that why isn't Amit Shah being given, or why aren't they being allowed to hold the rallies in West Bengal? They point out that they weren't allowed, the Patidars weren't allowed to hold meetings in Gujarat. And of course, the second point as well, that it's not just Narendra Modi that they want to defeat, it's a whole ND alliance. So it's not one individual. Well, I think Sunetra, Hardik Patel must realize he's been harping upon the same
थीम दैट द कॉन्स्टिट्यूशन इज इन क्राइसिस, संविधान खतरा में है. माई क्वेश्चन इज हार्दिक पटेल जी, वॉट इज द प्रॉब्लम दैट हैज अकर्ड टू द कॉन्स्टिट्यूशन? इज इंट द प्रेजेंट गवर्नमेंट एन इलेक्टेड गवर्नमेंट बाय द पीपल ऑफ इंडिया, एंड हैज इन द गवर्नमेंट परफॉर्म for in accordance with its manifesto, one. Second, in accordance with the principles of the constitution. Has the constitution been overturned by any chance? Has anyone done anything to the constitution and the constitutional institutions? They are all there. They are all working happily. And there is one thing that Mr. Modi has done. He has stopped corruption. If Mr. Hardik Patel's real concern is about corruption, then he must join the hands of Mr. Modi and strengthen it. Mr. Reddy, would you respond to my question? On the other hand, one second. On the other hand, he is joining with the corrupt. Hardik Patel is joining with people who are corrupt. All the faces there have dark records of corruption, who stood on the stage yesterday in Calcutta. Why should he join them? Isn't the constitution under crisis if he joins them? So, this is a politics of opportunism, Hardik Patel ji. This is a politics of opportunism. As a youngster, believe me, as a youngster, you must look at it healthily. You must look at it as to who is really serving this nation today, as to who is really working for this country today. If a person has stopped corruption in the central government, obviously we have to give credit to that man. You may have many things against Modi Hardik ji, but youngsters are expected, youth leaders like you are expected, to give approval and commendation where it deserves. And you cannot go about, now because you want to overturn Modi, this is the problem with India. I don't think the youth should follow it. Because you want to overturn Modi, you are saying that the constitution is in crisis, the constitution is that. All the constitutional institutions are working. We are not like Mr. and Mrs. Indira Gandhi, who took over the constitution. Okay, Mr. Reddy, we get the point you're making, but you didn't really answer my question. This country. Okay, we get the point you're making, but you didn't really answer my question. Okay, here's the second point that I want to raise with Jignesh Mevani. Jignesh Mevani, एक तो पॉइंट आपको ये मानना पड़ेगा, जब ऑपोजिशन या अरुण जेटली जी अपने ब्लॉग में ये कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑब्वियसली इतने पॉपुलर हैं कि सबको एक साथ, और ये हमने बात ऑपोजिशन लीडर्स से भी सुनिए, जैसे यशवंत सिन्हा है, उनका यही पॉइंट है कि अगर मोदी को हराना है तो हर एक जगह वन टू वन फाइट होना चाहिए, एक यूनाइटेड कैंडिडेट होना चाहिए. तो इज इट ऑल्सो एन एक्नॉलेजमेंट कि नरेंद्र मोदी 2019 में भी बहुत ही पॉपुलर हैं? मोदी ग्राफ ऑफ पॉपुलरिटी हैज कम टेरिबली डाउन. ही हैज नॉट रिमेन अपीलिंग टू द मासेस एनी मोर. यूथ इज नॉट फॉलोइंग हिम एनी मोर. Youth is realized that he is a person who is incompetent as far as giving the jobs are concerned. So he's not that popular. आप उनकी सारी स्पीचेस देखिए, कोई कंटेंट ही नहीं बचा है. और जब से यूपी में सपा बसपा का अलायंस हुआ है तब से उनकी बौखलाहट बढ़ गई है. बहन जी मायावती को लेकर भी जिस प्रकार की भाषा का वे प्रयोग कर रहे हैं, यूपी और पूरे देश के दलित उसका जवाब देने वाले हैं. और हार्दिक ने जो मुद्दा उठाया कि ये मोदी जी कह रहे हैं कि नेगेटिविटी के ग्राउंड पे ये सारे लोग मिल रहे हैं, आप पॉजिटिविटी दिखाकर 4.5 साल में 2 करोड़ युवा को रोजगार दे रहा था ना भैया, क्यों नहीं दिया? क्यों हमारे बैंक अकाउंट में 15 लाख देकर आपको पॉजिटिविटी डिस्प्ले करनी थी ना, क्यों 15 लाख नहीं दिया? बताइए ना कौन सी कीमत पर रफेल का सौदा हुआ? रफाल के सौदे में किसने हाथ काले किए? गुजरात के 15 साल के शासन के दौरान 1.5 लाख करोड़ के आपके भ्रष्टाचार सीएजी की रिपोर्ट में बाहर आए हैं. 90,000 करोड़ से 1 लाख करोड़ का नर्मदा की केनालों का बजट है, उसमें से भी पैसा खा गए. गंगा की सफाई के नाम से भी पैसा खा गए. और आप दूसरों को करप्ट बोल रहे हैं, आप खुद करप्ट टू द कोर हैं. हार्दिक पटेल, ये जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहना पड़े कि संविधान खतरे में है, तो क्या कहना है भाजपा के प्रवक्ता का? गौरी लंकेश की चार्जशीट में सनातन संस्था और भाजपा के लोग, आरएसएस के लोग 43 लोगों को एलिमिनेट कर देना चाहते थे, उसका लिस्ट रेडी है गौरी लंकेश की चार्जशीट में. क्या प्रधानमंत्री जी प्रोटेक्शन देंगे? टू द फैक्ट्स करेक्टली, भाजपा के सीएम अरविंद केजरीवाल को धमकी दी गई है, उनको पुख्ता पुलिस प्रोटेक्शन नहीं मिल रहा है. यू शुड गो टू योर फैक्ट्स. के सीएम अरविंद केजरीवाल को भी पुलिस प्रोटेक्शन ढंग से नहीं मिल रहा है. मोदी हेट कैंपेन. द प्रॉब्लम इज हैज बिकम अ प्रॉब्लम इज योर माइंडसेट. Jignesh Mevani has raised. Do you want to respond to them?
Well, thank you. Thank you. Yes. Yes, yes. Sunetra, I think Jignesh Mevani is so filled with hatred for a person. I don't think he is capable of making a rational judgment. He is capable of making a neutral judgment. But in any case, being a person in politics, I will answer his statements. First of all, Mr. Jignesh Mevani must know that he is raising the Rafale issue. The Supreme Court has cleared. The Supreme Court has said that there is no such thing that is there that the opposition is trying to make out. There is no such thing that is there. If Supreme Court has cleared Rafale, what else does Jignesh Mevani want? He wants to be a super Supreme Court? How can he raise that issue again? This shows that there is no position of neutrality at all. They are seeing with colored lenses. That's the problem. Constitution. That's the problem, Mr. Jignesh Mevani. All right, Mr. Jignesh Mevani, I understand. Okay. I understand that you want to launch a hate campaign against Modi. All right. Okay, okay. But we both get your points. This is not the manner you Let go about go stating to Hardik Patel. Okay. His period is already over. Okay. Let me just finish. Okay. Modi's period is already over. Other issues. Very quickly wrap up. Even yes, the ahead. Other issues. That is what you believe. Be in that illusion world, dream world. Okay, okay, okay. Please be in that dream world. Mr. Vivek Reddy. And now today. Yeah. And last line. Trying to come together. Jignesh, I'll ask you one question. Jignesh Mevani ji, all of you are trying to come together against Mr. Rafale Modi. All of you are allied with the corrupt. All of you are allied with the corrupt. Okay, your point is... Okay, okay. All of you are aligned with the corrupt. Your point is there is an alliance of corruption. You are willing to align with them. Okay, your point is it's an alliance of corruption. Let's move on. India has to save ourselves from people like you. This bickering doesn't help. This bickering really doesn't help. We really want to have a good debate with all of you. And that's why you're here. Hardik Patel, you had to ask this. This is you are talking about. मैंने जो हार्दिक पटेल मैंने जो जिग्नेश मेवानी को पूछा था मैं वो आपसे भी पूछ रही हूँ और अगर आपने आपने कई सारे रैली किए हैं आप भी देखेंगे पुराने चुनाव में ये देखा गया है कि अगर कोई बस उनका पूरा कैंपेन ये वोटरों को ये ना बताकर कि हम अगर पावर में आए हम लोगों को क्या देंगे बस एक ही आदमी को या फिर एक चीज़ को आप अटैक करते रहें In the past, it hasn't worked. For example, jab 2004 mein they attacked the foreign origin of Sonia Gandhi, it didn't work. So do you think that this kind of negative campaign, Hardik Patel, against Narendra Modi, is there a chance ki ye backfire kar sakta hai? Dekho, bilkul aapki baat sahi hai. कि आप लोगों को क्या दोगे उस पर बात कौन करेगा और आप क्या करना चाहते हैं उस पर बात कौन करेगा आपका बिल्कुल सही सवाल है उस पर मैं आपको गलत भी नहीं ठहराऊंगा लेकिन एक बात मुझे बताइए कि 2014 के चुनाव में जो कैंपेनिंग हो रहा था और जनता के सामने जो वादे दिए गए थे वो पूरे हुए या नहीं हुए क्या हम 2019 में फिर से नए वादे देंगे हमें पूरा जो पुराना हिसाब है उसको पहले पूरा करना है जो सरकार में आई है जो पार्टी उनको 2014 में दिए हुए वादे पूरे करने चाहिए पहला सवाल और दूसरी बात जो हमारे बीजेपी के प्रवक्ता साहब जो बोल रहे थे हालांकि मैं हिंदुस्तानी मुझे हिंदी समझ आती इंग्लिश आती नहीं है तो क्या बोल रहे थे उस पर मैं ज्यादा सवाल नहीं करना चाहता लेकिन उन्होंने एक बात करप्शन अरे भाई साहब हम वही कह रहे ना कि अगर 2014 से पहले जो भी सरकार करप्शन में थी जो सरकार थी आपने कितने लोगों को जेल में भेजा आपने कितने लोगों पर मुकदमा चलाया बताइए ना आप बोल रहे थे कि हम राहुल गांधी को जेल में भेजेंगे हम सोनिया गांधी को जेल में भेजेंगे वो तो ईमानदार निकले आपने 4.5 साल में उन पर कोई एक्शन नहीं लिया कोई मुकदमा नहीं लिया वो साबित हो रहा है तो हमारा एक ही मकसद है कि 2019 का चुनाव पहले इस देश को बचाने के लिए होना चाहिए अगर इस देश में नया इम्प्रूव कुछ नहीं होता तो कोई बात नहीं लेकिन हमारे देश की जो संस्कृति है जो हमारे देश का अभिमान है जो हमारे देश का गुरु है वो तो बचना ही चाहिए आज जिस तरह अभी तक आप देख सकते हैं कि हिंदुस्तान जब से आजाद हुआ हाँ हालांकि कुछ कुछ सरकार आई है उसने संविधान को किसी भी तरह से अपमान करने का संविधान को खत्म करने का प्रयास किया है लेकिन अभी जो पिछले 4.5 साल में जो हुआ है वो आज तक नहीं हुआ मैं पिछले मेरी बात खुद कहता हूँ मैं 3-5 से लॉयर रहा हूँ मैं एक ही स्टेट में एक ही कंट्री में मुझ पर देशद्रोह के आरोप है तो कहने की बात यह है कि आज का यूथ अगर लड़ाई लड़ता है अपने अधिकार के लिए अपने समाज के लिए अपने यूथ के लिए अपने फार्मर्स के लिए तो उसको साइडलाइन क्यों किया जाता है उस पर लाठीचार्ज क्यों होता है देश का प्रधानमंत्री जब देश की सत्ता चला रहा हो
तो वो हमारे देश का एक बड़ा ईमानदार व्यक्ति भी होना चाहिए, बड़ा प्रतिष्ठित व्यक्ति भी होना चाहिए। लेकिन जिस तरह से प्रधानमंत्री ने विवेक रेड्डी को इस पर रिस्पॉन्ड करने का काम किया है, आज युवाओं की उनको रिस्पॉन्ड कर दीजिए। मिस्टर रेड्डी, डू यू वांट टू रिस्पॉन्ड? आई होप यू अंडरस्टूड। रीता बहुगुणा कांग्रेस में थी तो भ्रष्टाचारी थी, भाजपा में आ गई तो सदाचारी बन गई। बोलिए बोलिए सुनेत्रा। या सुनेत्रा गो अहेड। या आफ्टर दे कंप्लीट आई विल स्टार्ट। नो नो प्लीज सुनेत्रा, या रिस्पॉन्ड टू इट। आई वुड लाइक टू आस्क मिस्टर हार्दिक पटेल। यस, आई वुड लाइक टू आस्क मिस्टर हार्दिक पटेल, ही हैज सेड सो मच अबाउट द एनडीए गवर्नमेंट सिंस द पास्ट 4.5 years. And he has said that there is a necessity to save the constitution. How long is the whole thing? And there is an absolute necessity to change Mr. Modi. Well, all that I ask him is, all that you have said until now, Mr. Hardik Patel, that this country needs to be saved and all other things. Let me ask you one thing. That corruption is stopped in the central government. Isn't it an achievement? Whoever does it, one. Second, that all villages in India are electrified finally. After 70 years of Congress, I want you to respond. I want you to respond to the specific question that he asked of you. One second, allow me to answer. If there are valid, specifically, he says, if there are valid corruption charges, he says, why have you not sent Robert Vadra? Specifically, answer me. Hindi mein sawal kijiye, Hindi mein jawab dunga completely. Halaki NDTV English hai channel, lekin main Hindi samajhta hu, Hindi mein jawab dunga. Pehle sun lijiye, what is the question? Sunetra, what did you say? I said, please tell me what you said. Specific question, that if they are indeed corrupt, if the Gandhis are indeed corrupt, why is it that the BJP government, which has been prosecuting them, which the CBI has been prosecuting them, or the IT agencies, why isn't it that they have found something substantial or send them to jail? Well, are you in possession, Mr. Hardik Patel, of the material? Are you in possession of the material that they have? Are you doubting the Gandhi family is corrupt? What happened in Bofors? Hardik Patel ji, आपको याद है व्हाट हैपेंड इन बफोर्स? डू यू नो व्हाट हैपेंड इन बफोर्स? यू वर टू यंग देन इन 1988. इन बफोर्स द पर्सन अडनान कस्टडी हु वाज द आर्म्स डीलर. ओके ओके मिस रेड्डी, कांग्रेस फॉट टू इट. द कांग्रेस फॉट टू इट दैट वी डाइड इन सारी कंट्री. वी आर टोटली आउट ऑफ टाइम. आई जस्ट वांटेड टू जस्ट एंड वन लास्ट क्वेश्चन टू जिग्नेश मेवानी, दैट बेसिकली डू यू थिंक, डोंट यू थिंक दैट देयर इज गोइंग टू बी अ ट्रायंगुलर फाइट इन सम सीट्स? जिग्नेश मेवानी, आई एम टोटली आउट ऑफ टाइम इन द लास्ट 25 सेकंड्स. आपको नहीं लगता है ये ट्रायंगुलर फाइट जिसके बारे में अरुण जेटली ने बोला है, दैट विल हिट द ऑपोजिशन हार्ड इन सर्टन प्लेसेस? हेलो, योर वॉइस इज ब्रेकिंग. The triangular fight in certain constituencies, which is likely to happen, isn't that going to hit the opposition? Triangular fight में मैं नहीं मानता हूं होने वाला है. जिस प्रकार की अंडरस्टैंडिंग महागठबंधन के प्रोबेबल कंपोनेंट्स के बीच में होने वाली है, जिस प्रकार की यूपी का केस देखिए, सपा बसपा के बीच में बहुत ही ब्रिलियंट अंडरस्टैंडिंग है, बिहार के अंदर भी इस प्रकार की अंडरस्टैंडिंग डेवलप होने वाली है, पश्चिम बंगाल में भी होने वाली है, साउथ इंडिया में बीजेपी का खाता खुलने वाला नहीं है. तो मुद्दा यह है, जो 69% लोगों ने भाजपा और एनडीए के पैकेज को वोट नहीं दिया, दे हैव नो रीजन दिस टाइम टू वोट. लेकिन जो 31% लोगों ने वोट दिया था, वो जीएसटी, नोटबंदी, किसानों की आत्महत्या, 15 लाख और 2 करोड़ रोजगार के चलते जी. वो लोग शटर हो गए. ओके, और यहां से मोदी जी के वोट कटने वाले हैं. ओके, यू आर वेरी ऑप्टिमिस्टिक. इसलिए मैं कह रहा हूं कि सपा बसपा का अलायंस और सारे फोर्सेस का साथ में आना मोदी जी की घर वापसी तय है. ओके, इट्स ऑब्वियस दैट द ऑपोजिशन इज वेरी ऑप्टिमिस्टिक, स्पेशली फ्रॉम द वॉइस डायरेक्शन. सुनेत्रा, राइट, दैट्स द फ्यूचर ऑफ इंडिया. ओके, हार्दिक पटेल जी, Yeah. 22 parties in 22 directions. All right. So you heard both sides of it. It is going to be just an indication of how feisty this fight is going to be ahead of 2019. Thanks to all my guests, Hardik Patel, Jignesh Mevani, and Vivek Reddy. That's it on the show. Thanks for watching. Goodbye.